हे गाइस, फाइनली बहुत दिनों के मेहनत के बाद, बहुत दिन इंतज़ार करने के बाद आज हम देखने जा रहे हैं अपने पीसी को। तो चलिए चल के देखते हैं पीसी में कैसे क्या क्या रहता है, दिखाते हैं वहाँ पे क्या बन रहा है। तो फिर अगला अपना जितना भी वीडियो आने वाले हैं वो पीसी से आएगा। तो चलो आगे चलते हैं, दिखाते हैं आपको। ये देखो तिरपन आ गया है। तो कहाँ जा रहे हैं हम? पीसी लेने जा रहे हैं। चलो हमारा पहला गेमिंग पीसी लेने जा रहे हैं हम। तो फाइनली बहुत मेहनत करने के बाद तो चलो फटाफट पार्क करो। तो हम पहुंच चुके हैं इंदौर के सबसे बड़े कंप्यूटर मार्केट सिल्वर मॉल में। सबसे बड़ा मॉल है, ये आपको देखने को मिलेगा अभी। तो यहाँ पे हम लोग पहुंच चुके हैं। चलो फटाफट जल्दी से। ये उधर अंदर और भी बहुत बड़ा मार्केट है, लेकिन अपने को उधर नहीं जाना है, अपने को इधर जाना है। यहाँ नाम क्या होता है? भूल गया। नवीन। नवीन भैया। ओके ठीक है भैया, आप ही कराओगे ना बिल? बिल बिल चलो। देख सकते हैं दोस्तों, फाइनली हमारे दोस्त का पीसी रेडी होने जा रहा है।
हम लोग शाम को आए थे, अभी देखो रात हो गया। आपके पास जो पीसी लिया है उसका परफॉर्मेंस कैसा क्या रहेगा जो बिल्ड करवाएगा? जो भी अपने पीसी बिल्ड किया है उसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहेगा। हाँ। जो वीडियो एडिटिंग की मशीनें बनती है ना, हाँ। उसमें अपने को परफॉर्मेंस जो है हाँ। थोड़ा सा कॉस्ट के हिसाब से देखना पड़ता है। हाँ। 50,000 की बात करें तो हाँ। वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मिंग मशीन, हाँ। बिकॉज इसमें वीडियो एडिटिंग के लिए अपने लेटेस्ट ग्राफिक का जो आसूस का आता है RX 164 GB हाँ। DDR5 वाला वो लगाया है। अच्छा अच्छा, और प्रोसेसर में अपना लेटेस्ट 12 जनरेशन है। हाँ। डेफिनेटली बिलो 50,000 इज वन ऑफ द गुड मशीन इन परफॉर्मेंस। बढ़िया। और मतलब जो भी कोई न्यू आना चाहे तो फिर उसके लिए कैसा क्या रहेगा? जो भी वीडियो एडिटिंग का काम करते हैं या गेमिंग में या एनिमेशन में, उनके लिए एक सलाह है कि अपना बजट को तय करें। बजट को बहुत ज़्यादा एक्सटेंड करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इंटरनेट पे कई बार ऐसा मिसगाइड किया जाता है कि आप 1 लाख की मशीन बनाओगे तो ही अच्छी चलेगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। 50, 60, 70 हज़ार में बहुत अच्छी अच्छी मशीनें बनती हैं जिनमें काम अच्छे से हो जाता है और टाइम कम लगता है। अच्छा, और मतलब जो भी आता है पहले आप उससे पूछते हो किस पर्पज से लेना चाहते हो, बजट क्या है, उसके बिहाफ पे आप उसको लेते हो। जिंदगी में आप कोई भी चीज़ खरीदो, हाँ। चाहे चाहे वो शर्ट पैंट हो या कंप्यूटर हो, क्या मेरी जरूरत है, क्या मेरा बजट है, हाँ। तो हम दोनों चीज़ को मैच करके आपको एक सलाह देने की कोशिश हाँ। करते हैं। और चूंकि इंटरनेट पे कस्टमर को ज्ञान पहले से रहता है, हाँ। तो जो उसके ज्ञान को समझ के हमारे पास में उसके इक्विवेलेंट या उससे बेटर क्या अवेलेबल है वो हम गाइड करते हैं, ताकि उसको बेस्ट वैल्यू फॉर मनी मिल सके। बहुत बढ़िया। और मतलब आपका शॉप का एड्रेस बताना चाहोगे आप? हमारा सिल्वर मॉल में है, सिग्मा पेरिफेरल के नाम से। ये सिल्वर मॉल में आज के कंप्यूटर की बहुत सारी दुकानें हैं, हाँ। लेकिन हमने 1996 में 28 साल पहले पहली कंप्यूटर दुकान हमारी थी। अच्छा अच्छा, तो मेन रोड पे दुकान है सिल्वर मॉल पे, आप आइए, आपको बेस्ट सॉल्यूशन मिलेगा। परफॉर्मेंस की, सर्विस की, वारंटी की, मतलब माल बेचने के बाद भी जो वारंटी का सपोर्ट होता है कस्टमर के लिए, हमेशा हाजिर है। धन्यवाद आपको। तो हेलो दोस्तों, अगर आपने यहाँ तक देख ही लिया है वीडियो तो आप समझ ही गए होंगे कि पिछले कई महीनों से हम बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे थे इस दिन को लेकर के। तो फाइनली आज वो दिन आ गया। तो आज जो है हमारा पीसी पूरा बिल्ड हो चुका है, लेकिन आज हम नहीं लेने वाले, कल लेके जाएंगे इसको। तो कल दिखाते हैं आपको क्या है। और भैया लोग देखो हमारे कैमरे के साथ कैसे मजे ले रहे हैं, देखो। मैं सिग्मा पेरिफेरल से बोल रहा हूँ। ये भैया प्रिंटर मॉनिटर लेने आए और पीसी बनवाने असेंबल कराने आए। हमारे हेलो भैया, हेलो। और हमारे रोहित भाई सब लोग, पूरा स्टाफ हमारे यहाँ पास है। आगे सब लोग खड़े हैं, ये सोम भी हमारे। और ये मैं, हाँ दोनों साइड कैमरा, एक स्क्रीन 2 है, जैसे मैं खुद में देख रहा हूँ इधर।